Press the bell icon and never miss another awesome recipe from Singh and Kaur Desi Foodies. आइए बनाते हैं आटे का शीरा। सबसे पहले एक पैन में डालें 2 चम्मच देसी घी। घी मेल्ट होने पे डालें 2 चम्मच आटा और अब इसे धीमी आंच पे सुनहरा लाल होने तक भून लें। अब डालें 1/4 चम्मच इलायची पाउडर, 250 ml पानी और अब इसे अच्छे से मिक्स कर लें। अब डालें 3 चम्मच चीनी और इसे कॉन्टिन्यूसली स्टर करते हुए मीडियम आंच पे गाढ़ा होने तक उबाल लें। आप देख सकते हैं शीरा गाढ़ा हो गया है। फाइनली गैस बंद कर दें और अब डालें 8 से 10 बारीक कटे बादाम, 8 से 10 किशमिश और इसे अच्छे से मिक्स करके गर्मा गर्म सर्व करें। आटे का शीरा बनाने के लिए हमें चाहिए 2 चम्मच आटा, 3 चम्मच चीनी, 2 चम्मच देसी घी, 250 ml पानी, 1/4 चम्मच इलायची पाउडर, 8 से 10 बादाम और 8 से 10 किशमिश। अब हम बनाएंगे बेसन का शीरा। सबसे पहले एक पैन में डालें 2 चम्मच देसी घी। घी मेल्ट होने पे डालें 2 चम्मच बेसन और अब इसे धीमी आंच पे सुनहरा लाल होने तक भून लें। अब डालें 1/4 चम्मच अदरक का पाउडर, 250 ml दूध और इसे कॉन्टिन्यूसली स्टर करते हुए मीडियम आंच पे गाढ़ा होने तक उबाल लें। अब डालें 3 चम्मच चीनी और अब इसे अच्छे से मिक्स कर लें। फाइनली गैस बंद कर दें और अब डालें 8 से 10 बारीक कटे काजू, 8 से 10 बारीक कटे बादाम और इसे अच्छे से मिक्स करके गर्मा गर्म सर्व करें। बेसन का शीरा बनाने के लिए हमें चाहिए 2 चम्मच बेसन, 3 चम्मच चीनी, 2 चम्मच देसी घी, 250 ml दूध, 1/4 चम्मच अदरक का पाउडर, 8 से 10 काजू और 8 से 10 बादाम।